15 अगस्त हो या 26 जनवरी, समोसा और जलेबी खाए बिना तो वो दिन जाता ही नहीं है। तो शादी से पहले ना मेरे पापा उस दिन गर्मा गर्म समोसा और जलेबी लेने जाते थे, और फ्लैग होस्टिंग के बाद हम सब साथ में मिलकर एंजॉय करके खाते थे। ये तो रही मेरी शादी के पहले की बात। ये तो मैंने इस 15 अगस्त को घर पे समोसा और जलेबी बनाने का प्लान किया था। तो मैंने जो समोसा है ना वो पंजाबी स्टाइल में बनाया, लेकिन जैसे जलेबी बनाने का टाइम होना, जो मेरा 16 मंथ का बेबी है ना वो इतना परेशान करने लगा कि मैंने जलेबी बनाने का प्लान कैंसिल किया और समोसा खा के एंजॉय किया। और आप ये रेसिपी ना ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत टेस्टी लगेगी।